हेलो फ्रेंड्स, अभी हम बनाएंगे पनीर पिज़्ज़ा। हाँ तो दोस्तों, अभी मैंने यहाँ पे पिज़्ज़ा का बेस लिया हुआ है। यहाँ पे दोस्तों मेरा कैप्सिकम जूलियन कटिंग है, यहाँ ऑनियन मेरा जूलियन कटिंग है, और यहाँ पे मैंने क्यूब साइज का पनीर को काटा है, और यहाँ मेरा चिली फ्लेक्स है, यहाँ मेरा ओरिगानो, ये मेरा पिज़्ज़ा सॉस है, और दोस्तों यहाँ पे मेरा मोज़रेला चीज़। हाँ तो दोस्तों, वीडियो को बिना लेट किए हुए अभी हम बनाएंगे पनीर पिज़्ज़ा। हाँ तो दोस्तों, अभी हम सबसे पहले पिज़्ज़ा सॉस को लगाएंगे। इसके बाद अभी हम इसमें मेयोनीज ऐड करेंगे। हाँ तो दोस्तों, अब हम इसमें मोज़रेला चीज़ डालेंगे। हाँ तो दोस्तों, अब हम इसमें जूलियन कटिंग ऑनियन को डालेंगे। इसको डालने के बाद अभी हम फिर कैप्सिकम को डालेंगे। इसके बाद अभी हम इसमें पनीर को ऐड करेंगे। हाँ तो दोस्तों, अभी हम इसमें पनीर को ऐड किया, अभी हम इसमें चिली फ्लेक्स को डालेंगे। अब हम इसमें फिर ओरिगानो डालेंगे। हाँ तो दोस्तों, अब हम पिज़्ज़ा बेस को ओवन में डालेंगे। हाँ तो दोस्तों, अभी हम ओवन को मैंने चालू कर दिया है, और ओवन को और पिज़्ज़ा को ओवन के अंदर डाल दिया।
हाँ तो दोस्तों, जब तक हमारा पिज़्ज़ा नहीं पकता है तब तक हम पिज़्ज़ा को ओवन में डाल के रखेंगे। हाँ तो दोस्तों, अब हम पिज़्ज़ा को निकालेंगे, देखेंगे हमारा पिज़्ज़ा पका है कि नहीं। हाँ तो दोस्तों, अभी हमारा पिज़्ज़ा पकने में कुछ टाइम लगेगा। जब तक हमारा पिज़्ज़ा अच्छा से नहीं पकता है तब तक हम इसको ओवन के अंदर ही रखेंगे। हाँ तो दोस्तों, अब हमारा पिज़्ज़ा पक चुका है। हाँ तो दोस्तों, हमारा पिज़्ज़ा रेडी हो गया है। अब इसे अपने घर में रेस्टोरेंट स्टाइल में बना सकते हैं। आई होप यदि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी।